जोड़ों में या खासकर घुटनों में गैप की समस्या है और जॉइंट्स में से कट कट की आवाज़ आती है, तो आप सफ़ेद तिल के साथ साथ सफ़ेद तिल तो आप सेवन कर ही सकते हैं। सफ़ेद तिल ले आइए आप 250 ग्राम, तवे पर भून लीजिए उनको और हल्का सुनहरा होने तक भूनना है, बहुत ज़्यादा जला नहीं देना उनको। और उसको ग्राइंड कर लीजिएगा अपनी उम्र और वजन के अनुसार। 2-2 चम्मच सुबह शाम दूध के साथ लीजिए आप। साथ में जो डाबर का अश्वगंधा आता है, जी हाँ, डाबर कंपनी में आता है, बहुत शुद्ध और इफ़ेक्टिव अश्वगंधा चूर्ण आता है, उसको आप दूध के साथ अपनी उम्र और वजन के अनुसार आधा से 1-1 चम्मच सेवन करें तो कट-कट की आवाज़ आना बंद हो जाएगी, जोड़ों की सूजन ठीक हो जाएगी और जोड़ों का जो मूवमेंट है वह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छा नुस्खा है, हमारे द्वारा आज़माया हुआ है और सैकड़ों लोग इससे अब तक ठीक हो चुके हैं। धन्यवाद।